की महत्वाकांक्षी योजना परवान चढ़ने लगी है। आजादी के 70 दशक बाद झांसी मानिकपुर रेलवे लाइन पर विद्युतीकरण का कार्य लगभग 90% पूरा कर लिया गया है। कयास लगाया जा रहा है कि जल्द ही 165 किलोमीटर के इस रेल मार्ग पर इलेक्ट्रिक इंजन दौड़ते नजर आएंगे। महोबा जंक्शन पर रेलवे सुरक्षा आयुक्त A.K. जैन सहित झांसी रेल मंडल प्रबंधक अजय कुमार मिश्रा आज सुबह हरपालपुर रेलवे स्टेशन पहुंचे, जहां नई विद्युतीकरण रेल लाइन की शुरुआत हरपालपुर रेलवे स्टेशन पर विधिवत पूजा अर्चना के बाद शुरू हो गई। निर्धारित कार्यक्रम के बाद सभी महोबा रेलवे जंक्शन स्टेशन पहुंचे, जहां बारीकी से निरीक्षण भी किया गया। रेल मंत्रालय के तमाम आला अधिकारियों के साथ स्पेशल ट्रेन से रेलवे सुरक्षा आयुक्त और झांसी रेल प्रबंधक ने महोबा जंक्शन पर नई लाइन का निरीक्षण किया। इस मौके पर रेलवे झांसी रेल मंडल प्रबंधक अजय कुमार मिश्रा ने कहा कि शीघ्र ही महोबा और बांदा के साथ ही कानपुर भीमसेन रेलवे लाइन के बीच भी इलेक्ट्रिक इंजन की ट्रेन शुरू होगी। यह लाइन बरसों से अधूरी पड़ी हुई थी। करीब 165 किलोमीटर की लाइन को 2 वर्षों के अंदर तैयार किया गया है। उन्होंने कहा है कि 2 मुख्य लाइनें हैं जिन्हें इलेक्ट्रिक से जोड़ा गया है। ये काम 2 चरणों में पूरा हुआ है। उन्होंने आने वाले मार्च तक ये काम पूर्ण हो जाने की बात कही है। ये रेल विद्युतीकरण होना है पूरे देश में। अभी हमारी जो 2 मेन लाइन थी, जो दिल्ली से जो चेन्नई लाइन जाती है, जिस पे झांसी पड़ता है, वो इलेक्ट्रीफाई थी। इसी तरह इलाहाबाद से जबलपुर जो लाइन जा रही है वो इलेक्ट्रीफाई हो रही है। बीच का ये पोर्शन बच जाता है झांसी से मानिकपुर या भीमसेन से खैरार, ये इलेक्ट्रीफाई नहीं था। तो ये 2 चरणों में इसका इलेक्ट्रिफिकेशन पूरा हुआ है। पिछली बार मार्च में हम लोगों ने निरीक्षण किया था, CRS साहब आए थे, तो झांसी हरपालपुर इलेक्ट्रिफिकेशन कमीशन हो गया था और उधर भीमसेन से हमीरपुर कमीशन हो गया था। लेकिन उसके बावजूद भी हम उस पर कोई गाड़ी नहीं चला पा रहे थे, क्योंकि अगर गाड़ी चलाते तो हमको बीच में डीजल बदलना पड़ता, और जब भी कोई काम होता है तो स्टेजेस में होता है। अब दूसरे स्टेज में आज जो निरीक्षण कर रहे हैं CRS साहब आए हैं हमारे सर्कल के और वेस्ट सेंट्रल सर्कल के। ये हमारे यहाँ से जो हरपालपुर से लेके खैरार तक का सेक्शन जो है उसका इंस्पेक्शन हो रहा है। उसके बाद आगे हम लोग खैरार से भीमसेन का इंस्पेक्शन करेंगे और लौटते में बिजली के इंजन से अगर सब कुछ ठीक रहा तो साहब परमिशन देंगे। बिजली के इंजन से स्पीड ट्रायल होगा। उसके बाद साहब 1-2 दिन के अंदर इसका ऑथराइजेशन देंगे ताकि इस पर बिजली की गाड़ी चल सके। तो पहले हम लोग इस पर गुड्स की गाड़ियाँ कुछ दिन चलाएंगे और आगे इसको बांदा जोड़ना है, बांदा के बाद मानिकपुर जोड़ना है। जब बांदा जुड़ जाएगा तो पैसेंजर ट्रेन भी, या अभी भी कुछ गाड़ियाँ हो सकता है महोबा तक हम पैसेंजर लाएँ और इलेक्ट्रिक से, और उसके बाद आगे डीजल लगाएं। वहीं साथ में आए रेलवे सुरक्षा आयुक्त A.K. जैन ने पत्रकारों से वार्ता करते हुए बताया कि अधिकारियों द्वारा हरपाल और खेराड़ा रेलवे लाइन का निरीक्षण किया गया है। शाम तक ट्रेन का स्पीड ट्रायल किया जाएगा। हरपालपुर खैरार इसका निरीक्षण का दिन है, तो अगर सब कुछ ठीक रहा तो 3-4 दिन में बिजली की गाड़ी का। सर, जो प्रथम दृष्टया आपने अभी देखा तो क्या लगा आपको? किस तरह की तैयारी है? अभी तो खैर पूरा इंस्पेक्शन एक बार कर लेने दीजिए और उसके बाद स्पीड ट्रायल शाम तक हो जाएगी। फिर काफ़ी इसमें डॉक्यूमेंट वगैरह और ये सब चीज़ें देखनी पड़ती हैं। उसके बाद ठीक हो जाना। न्यूज़ BK के लिए महोबा से इमामी खान की रिपोर्ट।